हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक न्यू लेटेस्ट आइटम जिसको साधारण तौर पर रिमोट बोला जाता है। इसका नाम है रिमोट कंट्रोलर और ये है DTH का। और हालांकि टीवी, DTH, AC और टेप, होम थिएटर या होम टीवी, DTH कोई भी आइटम हो, चीज़ कोई भी आइटम हो, सब में रिमोट लगता है। और रिमोट जो है दो प्रकार के होते हैं। एक होता है चिप रिमोट जो ब्लैक चिप सारा लगा रहता है, आपको दिखा देते हैं। और एक होता है IC रिमोट। तो IC रिमोट जो है उस पर IC लगी रहती है, जिसकी टांगें जो है 50, 60, 56 ऐसे होती है। और चिप रिमोट में ऐसी कुछ नहीं होती है। तो आपको दिखाते हैं चिप रिमोट कौन है, IC रिमोट कौन सा है। फ्रेंड्स, ये जो रिमोट्स आते हैं सस्ते वाले 25-30 रुपये वाले, इसमें जो है चपड़ा रिमोट रहता है। और ये जो रिमोट आते हैं IC रिमोट होते हैं। देखिए ये रहा IC रिमोट और ये जो है बिना IC रिमोट। इनको आप खोलेंगे तो एक ब्लैक सा ऐसे बोल मिलेगा, पीस ऐसा, उसको कुछ दिखेगा नहीं, कोई नंबर नहीं रहेगा। और IC ऐसी होती है। हालांकि हमको इस रिमोट पुराना है तो उसकी हम आपको रिपेयरिंग के लिए बता दें। सबसे पहले तो आप सर्वर देख लीजिए, सर्वर चेक किया, कोई काम नहीं करा। और ये इसका सेंसर LED खोलने के लिए बताते हैं आपको। ये जो लाइन देख रहे हैं आप, इसमें अपनी पेचकस ले लीजिए, स्क्रू ड्राइव, और इसे आपके यूज करेंगे तो चारों से लाख खुल जाएगा। तो हम खोलते हैं, फिर बताते हैं क्या रिपेयरिंग है इसमें। ऊपर की पार्ट की खोलने पर कुछ ऐसा नजर आएगा। ये आपको एक सेंसर दिख रहा है और ये रहा इसका IC। और ये जो आप कटिंग देख रहे हैं इस पर कैपेसिटर लगा होता है और किसी में आपको फ्री ऑफ लगा होता है। निकालते हैं, हालांकि इसमें कोई चीज़ लगाई नहीं गई, डायरेक्ट है। इसकी जो रिपेयरिंग है एक बार हो चुकी है और इसमें जो खराब है वो है ये LED है, शायद टूटी लग रही है। इसको चेक कर लेते हैं, फिर बताते हैं आपको। फ्रेंड्स, में जो फॉल्ट है वो LED जो है टूट गई है। हालांकि बहुत बार ऐसा होता है कि रिमोट गिरने की वजह से ये टांगे जो है कमजोर रहती है, जंग लगता है, टूट जाती है। तो LED के यहाँ जो टूट गया है आप यहाँ से लगा करके और यहाँ पर सोल्डिंग करेंगे, काम करना शुरू करेगा। और ये तो इस तक करने के रिमोट चालू हो जाएगा। अगले फंक्शन की आपको बता दें, जैसे भी कोई प्रिंट है टूट जा रहा है, मैंने ये प्लेट यहाँ से टूट गया तो इसकी जो पॉइंटें हैं ऐसे क्रूज करके स्टार्टिंग करा देंगे, ऐसे रिमोट चालू हो जाएगा, ऊपर से काम कर लेगा। कोई लेड अगर ख़त्म हो जा रहा है यहाँ से तो HP ग्रेफाइट जो पेंसिल होती है नटराज वाली, उसे आप रगड़ देंगे तो लेड आ जाएगा, तो काम कर लगेगा। कभी होता ऐसा है कि रिमोट जो है छिटके पका जाता है। ये जो IC की जो पॉइंट है छोड़ देते हैं, तो इसको आप ये प्लस लगा लीजिए, प्लस, और लगाने के बाद इस रागे से आप इसको रीसोल्डिंग कर देंगे, तभी काम करेगा। तो ऐसे करके आप रिमोट्स को बना सकते हैं। और इसके अलावा अगर वही कोई अतिरिक्त फॉल्ट आती है तो आप हमारे कमेंट में पूछेंगे तो हम आपको बता देंगे। ठीक है, तो फिर हाल बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर तो नमस्कार। इसकी पैकिंग में दिखा दें, ये सोल्डिंग हो चुकी है, इसको हम फिटिंग कर लेंगे। दोस्तों, ये रिमोट बनकर तैयार हो गया और इसकी पैकिंग भी वही है, सेम प्रोडक्ट पे दबा देना है। और इसकी आप टेस्टिंग देख लीजिए। हालांकि ये आंखों से डायरेक्ट दिखता नहीं है और आप कैमरे में देखेंगे तो देखिए, ये देखिए लाइट भी रहा। इस तरह रिमोट बनकर तैयार हुआ। अगले वीडियो फिर नमस्कार। और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। और पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।